असलकम हमारे एम एस कोर्स में दोबारा खुश आमदीद अपनी आखिरी क्लास में हमने एम एस की बुनियादी बातें सीखी बशमुल इंटरफेस असलाहत और डॉक्यूमेंट बनाना और महफूज करना आज हम एम एस में टेक्स फार्मेटिंग पर तवज्जो मरकूज़ करेंगे जिसमें फ़ॉन्ट के अंदाज साइज़ और रंग तब्दील करना और आपके टैक्स पर जोर देना या नमाया करना शामिल होगा अपने टेक्स्ट को फार्मेट करना ज़रूरी है क्योंकि ये आपके डॉक्यूमेंट को नज़र आने में दिलकश और पढ़ने में आसान बनाता है ये अहम मालूम पर जोर देने और उसे नमाया करने में मदद करता है टेक्स्ट फार्मेट करने के लिए पहले वो टेक्स्ट मंतब करें जिसे आप फार्मेट करना चाहते हैं आपने जहां से टेक्स्ट को सेलेक्ट करना हो वहां पर माउस ले जाएं और एन उसी जगह पर क्लिक करें और दबाए रखें और वहां तक माउस को ड्रैग करें जहां तक टेक्स्ट का इंतहाब जरूरी हो और माउस को छोड़ दें या टेक्स्ट को सेलेक्ट करने का मतबादल तरीका शिफ्ट को दबा कर और एरो कीज का इस्तेमाल करके भी ऐसा कर सकते हैं एक बार जब आप टेक्स्ट को मुंतब कर लेते हैं आप रिबन के होम टैब पर फ़ॉन्ट ग्रुप ग्रु। ग्रु। का इस्तेमाल करते हुए फ़ॉन्ट का स्टाइल साइज़ रंग तब्दील कर सकते हैं फॉन्ट ग्रुप आपके टेक्स्ट को फॉर्मेट करने के लिए मुख्तफ ऑप्शन पर मुश्तमिल है बशमूल फॉन्ट का स्टाइल साइज और रंग बोल्ड एटेलिक और अंडरलाइन आप जोर देने या अहमियत उजागर करने के लिए अपने टेक्स्ट को बोल्ड तिरछा या अंडरलाइन भी बना सकते हैं ऐसा करने के लिए टेक्स्ट को सेलेक्ट करें और फॉन्ट ग्रुप में बी आई यू आइकॉन पर क्लिक करें जैसे कि आप अपने टेक्स्ट की अलाइनमेंट को भी तब्दील कर सकते हैं जैसे ये लेफ़्ट अलाइन है सेंटर और राइट right. एम एस में क्लिप बोर्ड ग्रुप टूल का एक मजमू है जो आपको डॉक्यूमेंट के अंदर मुख्तलिफ़ डॉक्यूमेंट्स या दूसरे प्रोग्राम के दरमियान टेक्स्ट और ग्राफिक को कापी करने कट और पेस्ट करने की सलाहियत देता है क्लिप बोर्ड ग्रुप रिबन के होम टेप पर पाया जाता है और इसमें तीन बटनस हैं कापी ये बटन मुंतब टेक्स्ट या ग्राफिक की कापी तैयार करने और उसे क्लिप बोर्ड पर रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है कट ये बटन डॉक्यूमेंट से मुंतखब टेक्स्ट या ग्राफिक को हटाने और उसे क्लिप बोर्ड पर रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है पेस्ट ये बटन क्लिप बोर्ड से मवाद को कर्सर के मौजूदा मकाम पर दाखिल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है जब आपको अपने डॉक्यूमेंट के अंदर या मुख्तलि डॉक्यूमेंट्स के दरमियान डेटा को मुंतकिल करने की या कापी करने की ज़रूरत हो तो क्लिप बोर्ड क्रुप के इस्तेमाल से आप बहुत वक्त और मेहनत बचा सकते हैं जैसे मैं एक टेक्स्ट फाइल से टेक्स्ट को अपने डॉक्यूमेंट में कापी करता हूँ ये फ़ाइल आप डक्रप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं फाइल को ओपन करें टेक्स्ट को सेलेक्ट करें और कंट्रोल सी या एडिट मेन्यू से कॉपी करें एम एस वर्ड में आकर मतलूबा मकाम पर कर्सर को ले जाएं और पेस्ट का बटन प्रेस करें और फाइल को सेव करें फ़र्ज़ करें कि आप जाम शमसी के बारे में स्कूल के एक प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं आप अपने प्रोजेक्ट के अनवान को नमाया करना चाहते हैं लिहाजा आप उसे मुख्तलिफ फ़ॉन्ट और रंग में फ़ॉर्मेट करने का फ़ैसला करते हैं ऐसा करने के लिए आप टेक्स्ट को मंतख करेंगे होम टेप पर क्लिक करेंगे और फिर फॉन्ट का अंदाज़ या रंग तब्दील करने के लिए फ़ोन्ट्रुप इस्तेमाल करेंगे असाइनमेंट के लिए उस डॉक्यूमेंट को खोलें जिसे आपने आखिरी क्लास में बनाया था मुख्तलि फॉन्ट के अंदाज़ साइज़ और रंगों का इस्तेमाल करते हुए टेक्स्ट को फॉर्मेट करें एम्फिस या जोर देने के लिए कुछ टेक्स्ट में बोल्ड तिरछा या अंडरलाइन शामिल करें डॉक्यूमेंट को महफूज करें और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर शेयर करें आपकी डॉक्यूमेंट को दिखने में दिलकश और पढ़ने में आसान बनाने के लिए इन टूल्स को इस्तेमाल करना याद रखें जो हमने इस क्लास में सीखी अगली क्लास में मिलेंगे गुड लक